हेलो यार, वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। और गाइस यार 5-10 वीडियो हो गए यार, मैंने एक पीसी बिल्ड का वीडियो नहीं बनाया बेसिकली। और यार मार्केट में जो है हमें एक प्राइस डिप देखने को मिल रहा है। ग्राफिक्स कार्ड्स के बारे में ले लो या फिर प्रोसेसर्स के बारे में ले लो, प्रोडक्टिविटी पीसी बनाते हैं अंडर रुपीज़ 1,50,000 1,50,000 तक भी पहुंच सकता है। अब अपने सारे प्रोडक्टिविटी के काम यानी कि तुम्हारा जो है ब्लेंडर हो गया, ऑटोकैड हो गया, मैक्स हो गया, प्रीमियर प्रो, फोटोशॉप, ये सब जो है तुम इस 1.5 लाख के पीसी में यूज़ कर सको। वेल सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि यार मेरा नाम है चेतन नायमा और आप सब देख रहे हैं टेक्नाइडियन यूट्यूब चैनल, जहाँ पर हम बात करते हैं पीसी रिलेटेड कंटेंट्स एंड गेमिंग की। अगर आपका इंटरेस्ट हो पीसी रिलेटेड कंटेंट्स एंड गेमिंग में तो मेरे चैनल को देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइस, आफ्टर अ शॉर्ट इंट्रो वी विल बी राइट बैक। तो यार गाइस, अगर आपको ना इतने पीसी वगैरह के झमेले में नहीं पड़ना है ना, तो यार आप चेकआउट कर सकते हो andpcs.com, जहाँ पे जो है आपको प्री बिल्ड पीसीज जो है तुम्हें देखने को मिल जाएंगे। एंड पीसीज की अच्छी सर्विस देखने को मिल जाएगी। ज़्यादा तुम्हें दिमाग नहीं लगाना है ना, तो तुम एंड पीसीज पे जाओ, पीसी ऑर्डर करो, मजे करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है कूपन कोड का, अप्लाई करो। अब हमारे टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो भाई यार 1.5 लाख का पीसी प्रोडक्टिविटी के लिए बेसिकली यार ये जो पीसी है मैं पूरा डिजिटली बताऊँगा। अगेन हर पीसी बिल्ड में डिजिटली बताता हूँ तुम्हें ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इन सब का पार्ट्स का लिंक में डिस्क्रिप्शन में अमेजोन वाला देखने को मिल जाएगा। खरीदो, कमीशन दो और मजे करो, ठीक है। तो यार बेसिकली ये वाला पीसी बनाने का वैसे अगेन मतलब वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया था कि यार ये पीसी जो है बेसिकली प्रोडक्टिविटी बेस्ड पीसी है। गेमिंग के लिए भी है ये, गेमिंग पीसी और प्रोडक्टिविटी पीसी दोनों ही है। बट गेमिंग पीसी कब बोलता है, जब मैं इसमें ना थोड़ी कॉस्ट कटिंग करके और एक बहुत और पावरफुल ग्राफिक्स कार्ड लगा था। बट हाँ, मुझे इसमें सीपीयू पावर भी पावरफुल चाहिए और मुझे जीपीयू पावर भी पावरफुल चाहिए। तो मुझे दोनों को इक्वल रखना पड़ता है प्रोडक्टिविटी में, तुम्हारा सीपीयू प्लस जीपीयू दोनों को। हम चलिए हमारे पीसी की तरफ यानी कि डिस्प्ले की तरफ चलते हैं, जहाँ पे मैं आपको पार्ट्स बता देता हूँ। सो गाइस, बेसिकली यार अभी हम हमारे डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। और यार हमेशा की तरह ना कमेंट करके बताओ कि भाई वॉलपेपर कैसा लग रहा है। ऑब्वियसली यार वॉलपेपर अच्छा ही होगा। तो यार बेसिकली अभी हम हमारे डिस्प्ले पे आ चुके हैं। और यार फर्स्ट कंपोनेंट है जो कि तुम्हारा Core i7-12700KF। अब भाई KF क्यों लिया, क्योंकि देखो सबसे पहले तो नॉन के वर्जन से जो तुम्हारी KF वर्जन है तुम्हारा, उससे जो है उसकी थोड़ी परफॉर्मेंस में और थोड़ी क्लॉक्स में जो है वो थोड़ा फर्क है। 12700KF की जो क्लॉक्स है वो थोड़ी हाई चलती है, तो इस वजह से जो है मैंने 12700F लिया। 12 कोर 24 थ्रेड का CPU है भाई साहब, 8 पी कोर और 4 ई कोर। या पी कोर ई कोर क्या होता है मैंने एक वीडियो में समझाया, तुम जाके वो देख सकते हो, आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। तो भाई मस्त, मतलब मस्त CPU है, क्या बोलने का। 12 कोर 20 थ्रेड का CPU है, ठीक है। और काफ़ी सारी चीज़ें तुम यहाँ पे पढ़ सकते हो। अप टू 5 GHz मैक्स टर्बो, वैक्स टर्बो सब 5 GHz से। मैक्स टर्बो पावर 190-125 वॉट की बेस पावर है, ठीक है। DDR5 सपोर्ट करता है और 128 GB तक की मेमोरी वगैरह सपोर्ट कर लेता है। मतलब बेसिकली बहुत डिसेंट CPU है। मतलब सबसे पहले प्रीमियर प्रो हो गया, ब्लेंडर हो गया, इन सब रेंडरिंग वगैरह जैसे इन टाइप के सॉफ्टवेयर्स के लिए जो है ये काफ़ी बेहतरीन CPU है। देन उसके बाद मैं बात करूँ ग्राफिक्स कार्ड की, ऑब्वियसली यार 3060 यूज़ कर रहे हैं, LHR 12 GB वाला वर्जन। अब इन मार्केट आपको ये वाला ग्राफिक्स कार्ड Inno 3D वाला 40,000 का देखने को मिल जाएगा। बार्गेनिंग करो, अपने पिताजी को लेके जाओ तो 38-39 तक का भी जो है आउट ऑफ द मार्केट तुम्हें देखने को मिल जाएगा। AMD कंप्यूटर्स पे 3060 तुम्हें 40-41,000 में देखने को मिल जाएगा। अब बेसिकली 3060 इज़ मोर देन इनफ फॉर तुम्हारा वीडियो एडिटिंग हो गया, तुम्हारा रेंडरिंग का काम हो गया, क्योंकि 12 GB VRAM इज सफिशिएंट तुम्हारे वर्क के लिए। वीडियो एडिटिंग ले लो, रेंडरिंग ले लो, फोटोशॉप ले लो, और गेमिंग के लिए भी 12 GB VRAM आज के टाइम पे 2K पे खेलो तुम गेम्स, मोर देन इनफ है, ठीक है। देन उसके बाद में मदरबोर्ड की तरफ चलो। तो भाई तुम्हारा जो मदरबोर्ड है, अब भाई मदरबोर्ड मैंने लिया है इसमें DDR5 मदरबोर्ड, ठीक है। DDR4 बेस्ड पीसी नहीं है ये पीसी, एक नए जनरेशन का पीसी है, ठीक है। तो नया जनरेशन इन द सेंस वी यूज अ DDR5 मदरबोर्ड। DDR5 मदरबोर्ड में हमने चीपेस्ट DDR5 मदरबोर्ड यूज़ किया है, मतलब बिल्ड के बजट को सही करने के लिए। बाकी यार तुम मोटा मोटी इससे भी थोड़ा ऊपर वाले मॉडल्स यूज़ कर सकते हो, जो कि तुम्हारा Asus का आता है और MSI के ऊपर वाले मॉडल्स आते हैं, Tomahawk या मैक्स सीरीज़ के, जो कि तुम्हें 25-26 हज़ार के देखने को मिल जाएंगे। अगर तुम एक्सट्रीम ओवरक्लॉकिंग करना चाहते हो तो उन मदरबोर्ड्स के, मतलब एक्सट्रीम तो क्या, एक्सट्रीम के लिए तो फिर तुम्हें गॉड लाइक जैसे मदरबोर्ड लेने पड़ेंगे। बट हाँ, थोड़ी बहुत ओवरक्लॉकिंग करना चाहते हो अच्छे कूलर के साथ, तो तुम जो है Z690 MSI Pro वाले जो मदरबोर्ड है ये ज़रूर कंसीडर कर सकते हो। काइंड ऑफ बेसिक मदरबोर्ड है, अच्छे VRAMs है और काफ़ी प्यारा मदरबोर्ड है। तुम्हें 6400 MHz तक की तुम जो है इसमें मेमोरी यूज़ कर सकते हो, जो कि काइंड ऑफ DDR5 मेमोरी के क्लॉक्स ज़्यादा है। तो मदरबोर्ड हमने ये चूज़ किया है, तुम डिस्क्रिप्शन में जाके पढ़ सकते हो कि भाई क्या क्या जो है इसमें सपोर्ट करने वाला है, ठीक है। उसके बाद मैं चलूँ इसके रैम की तरफ। तो भाई बेसिकली रैम जो है, रैम में मैंने दो चीज़ कंसिडर किया है, ठीक है।
तुम चाहो तो इस पीसी में 32 GB रैम लगा सकते हो, बट वो आउट ऑफ द बजट जाएगी DDR5, ठीक है। DDR5 32 GB लगाओगे तुम्हारे 27-28 हज़ार की रैम हो जाएगी। तो मैं ये कंसिडर करूँगा तुम या तो सिंगल चैनल लगाओ, ठीक है, या ड्यूल चैनल लगाओ। देखो मैं पर्सनली बताऊँ तो यार मैंने अभी तक DDR5 मेमोरी ट्राई नहीं की है, सिंगल चैनल वर्सेस ड्यूल चैनल में कैसा परफॉर्म करती है, तो आई हैव नो आइडिया अबाउट दैट। बट हाँ, DDR5 मेमोरी है और काफ़ी जैसा मैंने रिव्यूज़ वगैरह देखे तो सिंगल चैनल इज़ ऑल्सो गुड, ठीक है। तो तुम चाहो तो 6000 मेगाहर्ट्ज़ की DDR5 रैम ले सकते हो, 14250। नहीं तो तुम ये जो है नेकेड रैम ले सकते हो, 8 GB की 2 स्टिक, 16 GB तुम लगा सकते हो DDR5 4800 मेगाहर्ट्ज़ की। बट हाँ, मैं कंसिडर करूँगा कि तुम ये वाला रैम लो, एडाटा XPG कैस्टर जो है, मतलब DDR5 मेमोरी बहुत फास्ट मेमोरी है, मतलब मज़ा आ जाएगा तुम्हारे पीसी को, तुम्हें पकड़ना पड़ेगा भाई जोक्स अपार्ट, ठीक है। तो ये वाला रैम तुम कंसिडर कर सकते हो। स्टोरेज डिवाइसेस के बारे में बात करो, स्टोरेज डिवाइसेस अगेन सीगेट बैराकूडा हमेशा सजेस्ट करता हूँ मैं। एंड WD तुम्हारे SATA SSD देखो तुम्हारे रिक्वायरमेंट के ऊपर है। बेसिक पीसी के लिए 240 GB 1 TB हार्ड ड्राइव इज इनफ, बाकी डिपेंड्स अपॉन योर वर्क, तुम्हें कितना हार्ड ड्राइव चाहिए, कितना तुम्हें SSD चाहिए, ठीक है। पावर सप्लाई 750 वॉट डीप कूल की मोर देन इनफ है इस पीसी को पावर अप करने के लिए। इस डीप कूल वाली पावर सप्लाई की अनबॉक्सिंग भी बनाई है, तुम जाकर चेकआउट कर सकते हो इस अनबॉक्सिंग को, ठीक है। कूलर की बात करूँ तो यार कूलर मैंने यहाँ निकाल के नहीं रखा है, बट i7 को कूल करने के लिए ना तुम एक 240 mm का AIO ले सकते हो, जो कि काइंड ऑफ 6-7 हज़ार का तुम्हें पड़ेगा। 240 mm का AIO जो कि तुम्हारा कोई भी ब्रांड का हो सकता है, सिल्वर स्टोन ले लो, कोई भी ब्रांड ले लो तुम जो है डीप कूल वाले, मतलब तुम्हारे डीप कूल का ब्रांड ले लो, फिर कोई भी ब्रांड ले लो, सिल्वर स्टोन है, तुम्हारा नॉक्टुआ है, 7-8 हज़ार का AIO ले लो एंड दैट्स इट। 240 mm AIO इज इनफ। ओवर क्लॉकिंग के लिए जा रहे हो तो फिर मैं तुम्हें कंसिडर करूँगा 360 mm के AIOs, फिर उसके लिए तुम्हें मदरबोर्ड भी हाई एंड लेना पड़ेगा ओवर क्लॉकिंग के लिए, बट वो अलग सी चीज़ है, ठीक है। कैबिनेट के बारे में बात करूँ तो भाई कैबिनेट तुम्हें कोई सा भी जो तुम्हें अच्छा लगे, अगर तुम्हें अच्छा नहीं लगे, तुम्हें समझ में नहीं आ रहा, तुम मेरा कैबिनेट वाला वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो, उसमें तुम्हें पता चल जाएगा कि भाई कौन सा कैबिनेट किस लिए। और बेसिकली ये जो है थोड़ा हाई एंड बिल्ड है, तो तुम्हें जो है कैबिनेट अच्छा खासा लेना है जिसमें आगे मैश हो, एयर फ्लो अच्छा हो सके। वेल सो गाइस, आप सबने जो है पूरा पीसी देख लिया होगा और आप सबको पता लग गया होगा कि अरे भाई पीसी जो है कितना पावरफुल होने वाला है, क्या पार्ट्स मैंने इसमें यूज़ किए हैं। और यार इस पीसी की सेम कन्फिगरेशन के ऊपर जो है मैं आपको आने वाले टाइम में बेंचमार्क्स लाऊंगा, रेंडरिंग के बेंचमार्क्स लाऊंगा कि यार ये पीसी जो है वो कितना फास्ट है। ये जो कॉम्बो मैंने बताया तुम्हें 12700KF और तुम्हारा 3060 का, वो कितना कारगर साबित होता है प्रोडक्टिविटी पीसी में, इनके जो है बेंचमार्क्स में आगे लेके आऊँगा। वेल सो गाइस, आपके क्या व्यूज़ है इस पीसी बिल्ड और इस वीडियो के बारे में मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और यार वेल सो गाइस, होप आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, अगर पसंद आए तो लाइक करें, नहीं हो तो आप लोग सब्सक्राइब करें। अगले ऐसे वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।